आईफोन 8 प्लस के चार्जिंग पत्ते का कनेक्टर टूट गया था। इसे हम दूसरे कनेक्टर के साथ रिप्लेस करेंगे। हमारे पास इसका एक और पत्ता पड़ा है जो काम नहीं कर रहा। पहले हम आयरन को 280 डिग्री पर हीट करेंगे और इसे पत्ते को ऊपर रख के इसका जो कनेक्टर है उसे उतार लेंगे। अब ये हमारा टूटा हुआ कनेक्टर है, इसे भी उतारेंगे। देख सकते हो, थोड़ा सा प्लग्स लगाएंगे और इस कनेक्टर को उतारेंगे। देख सकते हैं इसकी कुछ पिनें मुड़ी हुई थी जिसकी वजह से ये लग नहीं रहा था प्रॉपर। अब इस पे हम न्यू पत्ते पे न्यू कनेक्टर रखेंगे। इसे जो इसकी पिनों की लाइन में लगाएंगे, अच्छे से बैठाएंगे। इसके नीचे हमने प्लग्स लगाया हुआ है। इसे अच्छे से अलाइन कर हम आयरन पर रखेंगे तो ये एकदम से सोल्डर हो जाएंगे। अब हम आयरन पर रखेंगे और अपनी चिमटी की मदद से दोनों साइडों से दबाएंगे थोड़ा सा। आप देख सकते हैं ये सोल्डर हो चुका है, कोई भी पिन हमारी छूटी नहीं है।